ओ भाई रुकिए रुकिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए। देखिए आपके लिए मैं आज लेकर आया हूँ Realme C55 का जो आपका रिंगर आईसी है उसका जो है कि ये डायग्राम और रिंगर पे प्रॉब्लम होता है आपका, इसी से होता है। देखिए आपका रिंगर प्रॉब्लम इसी से होता है, आप देख लीजिए डायग्राम उसका। तो वीडियो पे नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि इसी तरह का वीडियो आपको मिलते रहे। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज एक सुंदर सा कमेंट करके जाइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।